हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि क्या होगा अगर उबलते हुए पानी में आईफोन को डाल दे। तो इस एक्सपेरिमेंट को किया है टेक्रेक्स यूट्यूब चैनल वालों ने। इन्होंने सबसे पहले एक आईफोन लिया जो अच्छे तरह काम कर रहा था और उसे उबलते हुए पानी में डाल दिया। कुछ देर उबलने के बाद आईफोन बंद हो गया। कुछ देर पानी में उबलने के बाद उसे बाहर निकाला तो आईफोन काफी गर्म हो चुका था, लेकिन जब स्विच ऑन किया तो आईफोन ऑन हो गया और अच्छे तरह वर्क कर रहा था।